टुंडला जंक्शन पर ट्रेन के कोच में आग लगने की सूचना पर कराया मॉक ड्रिल। 12:55 पर एएमयू ट्रेन के जनरल कोच में मिली थी आग लगने की सूचना। रेलवे के संबंधित अधिकारियों द्वारा संयुक्त रूप से किया गया कवर। आग से प्रभावित कोच में 2 व्यक्ति घायल अवस्था में मिले, कराया अस्पताल में एडमिट। फिरोजाबाद पुलिस अधीक्षक रेलवे आगरा के आदेश निर्देशों के क्रम में श्रीमान पुलिस उपाधीक्षक रेलवे टावा के पर्यवेक्षण में टुंडला जंक्शन रेलवे स्टेशन पर ट्रेन के कोच में आग लगने की सूचना पर त्वरित कार्यवाही मॉक ड्रिल की गई। मंगलवार को समय 12:55 पर दूरभाष द्वारा एएमयू ट्रेन के जनरल कोच में आग लगे होने की सूचना प्राप्त हुई। उक्त सूचना पर सभी संबंधित अधिकारियों, सिविल पुलिस, रेलवे कंट्रोलर, टुंडला जंक्शन, फायर सर्विस, एम्बुलेंस, आरपीएफ व डाक स्क्वाड आदि को अवगत कराते हुए प्रभावित ट्रेन के आगमन स्थल प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर आकर जीआरपी, आरपीएफ, फायर सर्विस, रेलवे अधिकारी, कर्मचारी गण के साथ संयुक्त रूप से कवर किया गया तथा ट्रेन के आगमन पर मौके पर उपलब्ध आग बुझाने के संसाधनों का उपयोग करते हुए फायर सर्विस की मदद से एएमयू ट्रेन के जनरल कोच में लगी आग को बुझाकर ट्रेन के प्रभावित कोच को ट्रेन से अलग कर निरीक्षण किया। आग से प्रभावित कोच में 2 व्यक्ति घायल अवस्था में मिले, जिन्हें तत्काल प्रस्तावित उपचार देकर थाने की गाड़ी द्वारा मौके पर मौजूद एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल एडमिट कराया गया। उक्त कार्यवाही के दौरान घटना वाले कोच के आसपास प्लेटफॉर्म को पूरी तरह से यात्रियों से खाली कराया गया। उक्त कार्यवाही के दौरान पुलिस अधीक्षक रेलवे अनुभाग आगरा मोहम्मद मुश्ताक व मंडल यातायात प्रबंधक रेलवे जे संजय कुमार व सहायक यातायात प्रबंधक विराट मित्रा, रेलवे स्टेशन टुंडला जंक्शन व सहायक कमांडेंट आरपीएफ रेलवे स्टेशन टुंडला जंक्शन इंदु प्रकाश व स्टेशन अधीक्षक रेलवे स्टेशन टुंडला जंक्शन सुजीत कुमार सिंह व अग्निशमन अधिकारी टुंडला जगबीर सिंह में फोर्स में फायर सर्विस व आग नियंत्रण करने व बुझाने वाले उपकरणों के साथ व आरपीएफ टुंडला पोस्ट प्रभारी निरीक्षक अमित यादव में फोर्स व थाना जीआरपी टुंडला जंक्शन प्रभारी निरीक्षक योगेंद्र यादव में फोर्स एवं समय स्थानाधिकारी कर्म शून्यगण जीआरपी, आरपीएफ, रेलवे मेडिकल टीम रेलवे स्टेशन टुंडला जंक्शन मौजूद रहे। आज जो है टुंडला रेलवे स्टेशन पे एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया कि ट्रेन के अंदर यदि आग लगती है तो उसमें किस तरीके से हमारा कोर्स ऑफ एक्शन होगा। उसके लिए पूरे जनपद की जो फायर टीम है उसकी मदद ली गई, आरपीएफ, जीआरपी, रेलवे और मेडिकल टीम की मदद ली गई और एक तरीके से पूरा कोऑर्डिनेटेड तरीके से एक प्रयास किया गया कि ट्रेन में आग लगती है तो उसको कैसे रोका जाए। इसमें इस दौरान देखा गया कि मॉक ड्रिल काफ़ी अच्छी रही है और सभी टीमों के द्वारा बहुत ही शानदार जो है प्रदर्शन किया गया। इसमें कुछ कमियां थी, जिस कमियों को सभी संबंधित अधिकारियों को बताया गया, निर्देशित किया गया कि फ्यूचर में इस तरीके की कमियां जो हैं उसको काबू किया जाए और जब भी इस तरीके की कोई आपातकालीन सिचुएशन उत्पन्न होता है तो उस पर सभी टीम इफेक्टिव तरीके से और बहुत जल्दी उस पर प्रभावी कार्रवाई करे ताकि जान और माल की रक्षा जो है वो की जा सके।